आज लघुचाप्रे परिणत हो बंगोपसागर सृष्टि होता घूर्णिबल। यार प्रभाव में राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही। प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं 3 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी कर मालकानगिरी, कोरापुट और नवरंगपुर ऑरेंज अलर्ट जारी होता बेले 13 जिले में रायगड़ा, कंधमाल, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, कलाहांडी, सोनपुर और संबलपुर येलो अलर्ट जारी कर सब जिले में 70 ରୁ 200 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा हो। ऑरेंज अलर्ट जारी कर जिलागुड़िक आकस्मिक बन्या सह दृश्यमान क्षमता कम। वर्षा समय प्रचंड बिजुली घड़घड़ी सह सतर्क जारी कर पाणीपाग केन्द्र। 8 तारिख सकाळ पर्यंत राज्य में एभली वर्षा जारी रहिबो। जून 1 तारिख एपर्यंत राज्य में 14% नियंटिया वर्षा रेकर्ड होता बेले 20 जिले में स्वाभाविक वर्षा होती। उपकूल ओडिशा रे 6टी जिला और दक्षिण ओडिशा रे 4टी जिले में उत्कृष्ट स्थिति बेले सामान्य लघुचाप केवल दक्षिण ओडिशा रे नियंटिया वर्षा भरण करिपरिबो बोली एक भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग पक्षरु एभली सूचना दिया जायछि। एभली पाणीपागर सूचना पाई चैनल को लाइक करने सहित सांगमानकु बहु मात्रा शेयर करंतु एवं पाखाई टिबा सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करी ऑल बेल आइकन ऊपर दबाई दियंतु, जहाँ फल छाड़ुवा प्रत्येक वीडियो नोटिफिकेशन आपण पाखरे पहुंची परिबो।